सपा आड़ो जेवा श्रीराम सपा भाई ये हमने बहुत दूर से मंगवाया है। ये काशिफ भाई खड़ा है। ये अकेला खड़ा है। ये बहुत लड़ रहा है। देख रहा है, इसको बहुत मस्ती है।
तू चपाटी करायला नाही ना कम फुल गेली आठवलं गेलं मागे कपाण माल खपा ना पण हेतरो माल पाका कदीला गाल काय करा અહીંયા આજે તો ના જો हेठ लया अरे तंबू છે આના ડબ્બા માલ ખપાણો એટલે 12 મહિના મારે ચાર્યો ખારાયો ચાર્યો जिते बने ने उते खपाए दे बोरो जान नहीं खरा अपन याद हो हां मुके आराम कर आयो अभी विद्या भरे खायो बस इधर में कोई रुपया था चला टाइटल छाण आहे ना करबला में सत्य का तू ये नहीं